ये होता है ना, तभी वो थोड़ा सा 2000 इसका स्पीड कितना 4000 है। 4000 है। अभी एक 2000 पे जाएगा ना, 2000 मतलब सेंटर वाला आता है ना पॉइंट ऑफ, हाँ। तो थोड़ा हिलना चालू करेगा। अच्छा तो 2000। ये तो 1800 रुको या 2000 के ऊपर 2200-2300 रुको, तो थोड़ा भी नहीं हिलेगा। अभी भी नहीं हिल कार बन जाता वो जानते हैं। हाँ, बाकी दूसरा कुछ नहीं है। दूसरा भी पीसी भी जाएगा तो ये पूरा दिखेगा नहीं वो आपको, वो तो पता है। तो आपको हम लोग को ही बुलाना है या हाँ। मंगा के डालना है बस। और ये 4000 तक कर सकते ये हैं। इनका ये रहता है, जो लैब में काम करते हैं ना, हाँ, वो उसको- कभी 1000 में भी घुमाएंगे, वो नहीं। इसका हम लोग इतना बोलेंगे 1000 4000 तक इसका घुमा दो उसको। इस 1 से 4000 के अंदर स्पीड है, हाँ। 4000 के अंदर घुमा सकते हैं। और ये क्या है? टाइमर है, ये देखो, बंद हो गया। अगर साउंड आता है नहीं। तो ट्यूब है, ट्यूब के अंदर ये एक मिनट देना सर, ये ट्यूब के अंदर ब्रश है जो इनबैलेंस, इधर से सामने रहेगा तो बैलेंस रहेगा, अगर थोड़ा भी टेढ़ा रहेगा तो इनबैलेंस रहेगा। इनबैलेंस तो इस कारण से ये साउंड करता है।